हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि एक मिक्सर ग्राइंडर जो होता है उसकी जो मेन वायर है इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, मेरे पास एक फिलिप्स कंपनी की मिक्सर ग्राइंडर है जो कि बहुत अच्छी है। हम इसकी जो है आज एक मेन वायर जो है चेंज करेंगे। तो करना क्या है, सबसे पहले इसके जो 4 स्क्रूज होते हैं जहाँ पर, ये देखिए, हम इनको ओपन करेंगे। फ्रेंड्स, ये चारों स्क्रूज जो है रिमूव हो चुके हैं। अब जो है हम इसका बैक कवर जो है वो रिमूव करेंगे। ये देखिए, जैसे ही हमने इसका बैक कवर रिमूव किया, ये इसकी मोटर दिखाई दे रही है और ये जो है इसकी लीड दिखाई दे रही है, जिसको कंपनी ने एक पिन लगा के, ये देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से कैरी किया हुआ। इसका फ्रेंड्स जो पिन लगाते हैं, इसका फ़ायदा भी होता है कि लीड जो खींचने से रिमूव नहीं होती, लेकिन इसका एक नुकसान भी होता है। जब सर्दी हो जाती है तब जो हमारी वायर जो होती है हार्ड हो जाती है और हम लोग इसको घुमा के ऐसे ही लपेट देते हैं, तब मोस्टली जो लीड्स होती हैं जहाँ से ही कॉर्नर से ही क्रैक होती हैं। अभी ये भी लीड भी ऐसा ही है, बाकी सारी ठीक होगी, जहाँ भी ठीक है, जो बाहर लीड होगी वो भी ठीक होगी, जहाँ कॉर्नर से ये फट गई और इसीलिए जहाँ से फ्लैश पीस ने दी है। तो चलिए इसको हम जो है चेंज करते हैं। फ्रेंड्स, फाइनली हमारी लीड जो चेंज हो चुकी है। अब इसको चेक करेंगे।